नाजरीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। और आज जो मैं आपको वीडियो बनाने जा रही हूँ आप लोगों के लिए, ये कहवे की वीडियो है और इसको हम अपनी ज़ुबान में दालचीनी का कहवा कहते हैं। तो कहवा बनाने से पहले मैं आपको दालचीनी के बारे में थोड़े से फ़वाइद बता दूँ कि ये किन मकासद के लिए इस्तेमाल होती है। इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। एक सबसे पहले तो ये माउथ वॉश फ्रेशनर है। आप इसको मुँह में डाल के चूसते रहें, आपके मुँह से पीनी पीनी खुशबू आती रहेगी और आपका हाजमा भी ठीक रहेगा और आपकी याददाश्त भी बढ़ेगी और नज़र की कमज़ोरी भी दूर होगी। इसके अलावा ये हाजमे के लिए भी बहुत बेहतरीन चीज़ है और वेट लॉस के लिए भी इसका कहवा जो है बहुत अच्छा होता है। इसमें आप लेमन और शहद डाल के पिएँ सुबह नहार मुँह। और इसके अलावा जोड़ों में जो दर्द होता है औरतों के, बच्चों के, ये इसकी दालचीनी का कहवा है, इसमें बहुत फ़ायदा करता है। ठीक है, तो आए हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो ये मैंने 2 प्याली कहवा लिया है। तो अब मैं जो चीज़ें इसमें डाल रही हूँ 2 प्याली के हिसाब से, तो आप देखते जाए। ये दालचीनी के 2 टुकड़े मैंने इसमें डाले हैं। 2 सब्ज़ इलायचियाँ डाली हैं। ये थोड़ी सी ग्रीन टी, ये 1 चुटकी सौंफ, 1 चुटकी कलौंजी, 1 चुटकी पुदीने की पत्ती और काली मिर्चें हैं। ये भी मैं 3-4 इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। इससे सीना बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। और ये 2 लौंग भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। लौंग जो है ये भी बहुत फ़ायदा करती है खांसी में और ज़ुकाम के अंदर। और ये अदरक है, इसके भी चंद पीसीस मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। अब इसको हम इतनी देर पकाएंगे कि ये पककर 1 प्याली रह जाए। तो जब ये पक जाएगी तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि किस शक्ल में आ जाएगी। नाजरीन, ये देखें, ये कहवा तैयार हो चुका है। ये 2 प्यालियाँ मैंने पानी ली थी, तो ये एक पक कर 1 प्याली रह गई है। तो इसमें मैंने 2 चम्मच शहद के डाले और ये लेमन है। लेमन सिर्फ वो लोग यूज़ करेंगे जिनको ज़ुकाम हो, जिनका गला ख़राब हो या सीने में ठंड का असर हो, उनको लेमन यूज़ नहीं करना। लेमन में चूँकि विटामिन सी होता है, ये सिर्फ ज़ुकाम के वालों के लिए होता है ये कहवा, इसलिए वो उसमें लेमन ऐड करें तो उससे बहुत जल्दी फ़ायदा होगा इसको। और ये जिनकी सीने में जकड़न है, बलगम है और खांसी है, गला ख़राब है, ये कहवा 2 या 3 दफ़ा पिएंगे तो आप देखें, आप इंशाल्लाह ताला बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और आपको जो है ये तकरीबन 4 या 5 रोज़ इस्तेमाल करना होगा और इंशाल्लाह आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये एक हर्बल कहवा है और आपको यकीनन पसंद भी आएगा और उसके एक ही प्याली पीने से आपको उसके जो फ़वाइद हैं फ़ौरन नज़र आएंगे। अल्लाह हाफिज़। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को लाइक किया करें और आगे भी शेयर किया करें। अल्लाह हाफिज़।